काम पर जाती हुई मशीनें, मेरी मशीनें काम पर जा रही हैं। ऊपर मौसम आज बारिश वाला है, वो सामने पहाड़ी खड़ी है, उसके नीचे बारिश वाले दिन मशीन चलाना बहुत खतरे वाली बात है, क्योंकि ऊपर से ना पत्थर गिरते हैं। ये दोनों मशीनें मेरी अपनी हैं। दोस्तों को लाइक सब्सक्राइब फॉलो भी कर दिया करो। मिलते हैं किसी और अच्छी वीडियो में।